नमस्कार दोस्तों, विंटेज गुरु पंडित पुरुषोत्तम शर्मा चैनल में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे खैर, खैर के पौधे की। इसके हमारे जीवन में क्या-क्या फ़ायदे हैं उसके बारे में। साथियों, काफ़ी लोग जानते हैं कि खैर, खैर के छिलकों से या खैर की लकड़ी से कत्था तैयार होता है, जो कि हमें हमारे छाले भी ठीक करता है और हमारे गले में अगर खराश है, खाँसी है, उसको भी दूर करता है। साथियों, इसके साथ-साथ खैर की अगर हम सुबह-सुबह 5-7 पत्तियाँ तोड़ें, उनको प्रतिदिन सुबह गर्म पानी के साथ खाएँ, तो साथियों, जिस भी भाई को, बहन को, माता को नाक से खून आने की बीमारी यानी नकसीर फटने की प्रॉब्लम है, वो जड़ से ख़त्म हो जाती है। सिर्फ़ इसका उपयोग हमें 7 दिनों तक करना है। साथियों, खैर के और भी महत्व हैं, लेकिन उसके बारे में हमने पहले भी बात की है, अब नहीं करेंगे, वो पुरानी वीडियो में था। साथियों, ऐसी ही एक से एक वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करते रहें।